बड़ा भूख लगा हुआ है। ए जल्दी एगो अंडा निकाल। पगला है क्या रे? छोड़ो हमको, छोड़। पहले एगो अंडा दे। अरे साला हम मुर्गी नहीं है, मुर्गा है, हम लोग अंडा नहीं देते हैं। अरे हक दिया। ससुर का नाती किन्ने गया? अरे रे रे रुकना रे, एगो अंडा निकाल। अरे अरे बाप रे बेटा अंडा तो लेकर रहबो। चल जल्दी अंडा निकाल। ससुर का नाती तो पीछे पड़ गया।